एक्सक्यूज मी, क्या हो गया? पेट्रोल खत्म हो गया है। 1 मिनट मुझे दो। 1 मिनट। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। अरे क्या हुआ मैडम? पेट्रोल खत्म हो गया। अरे मैं निकाल के दे देता हूँ। लेकिन 1 सेकंड। अरे निकालने की क्या जरूरत है, मेरे पास रखा है ना, मैं दे देता हूँ। डिग्गी खोलो। ये लीजिए। ये लीजिए आपकी स्कूटी। थैंक यू। थैंक यू भैया। क्या थैंक यू क्या काम है ये मेरा? पैसे चाहिए मेरे को मेरे पेट्रोल के। चल पैसे निकाल।